अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों और व्यूअर्स, हाजिर हैं आज एक बहुत ही दिलचस्प और ज़बरदस्त सी वीडियो के साथ। आज हम बात करने वाले हैं दुनिया में पाए जाने वाले कुछ ऐसे जानवरों की जो दिखने में बिल्कुल एक जैसे ही लगते हैं, मगर अगर गौर किया जाए तो उनमें काफ़ी फ़र्क होता है। अगर उन दोनों जानवरों को एक साथ देखा जाए तो ऐसा लग सकता है कि दोनों एक ही हैं। तो क्या आप सब लोग भी ये बात जानना चाहते हैं कि दुनिया में वो कौन से ऐसे जानवर हैं जो दिखने में एक लेकिन वैसे अलग हैं? तो बेफिक्र हो जाएं सब, आज आप सब लोगों को हम इस उलझन से आज़ाद करेंगे और बताएंगे तफसील के साथ। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशंस आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहें। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारी दुनिया बहुत ही बड़ी है और शायद ये बात आप लोगों को मालूम हो कि हमारे सैयारे पर तकरीबन 7.7 मिलियन किस्म के जानवर मौजूद हैं। आज हम इन्हीं कुछ जानवरों की बात करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं खरगोश से। खरगोश में भी दो इकसाम पाई जाती हैं जिसमें रैबिट और हेयर्स दोनों शामिल हैं, क्योंकि इन दोनों जानवरों का एक ही खानदान से ताल्लुक है जिसे लेपोराडा कहते हैं। अब अगर गौर किया जाए इनके दरमियान फ़र्क की तो हेयर्स रैबिट के मुताबिक बहुत ही दलेर और बहादुर होता है और अपने साथी खरगोश से काफ़ी तेज़ भी है, दिखने में भी बड़ा लगता है। साथ ही साथ इसके कान अच्छे खासे मजबूत और टांगे भी बड़ी होती हैं। जबकि खरगोश रैबिट की अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा डरपोक होता है और आने वाले खतरे को भांप कर फौरन से बिल में छुप जाता है। खुसूसन आप इनकी खाल पर नज़र डाल सकते हैं। हेयर्स खरगोश की खाल पर आपको वाज़े किस्म के काले धब्बे नज़र आएंगे। अब बात करते हैं कुछ शीप्स, भेड़ और गोट्स, बकरियों की। अब इन दोनों जानवरों में भी काफ़ी चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हैं। जैसे कि भेड़ शीप्स को अगर आप नोटिस करें तो उनकी दुम अक्सर नीचे की तरफ रहती है। दूसरी तरह गोट्स, बकरियों की दुम ज़्यादातर ऊपर की तरफ मुड़ी हुई होती है। इसके अलावा अगर आप इन्हें कभी खाते हुए देखें तो भेड़ शीप्स हमेशा ज़मीन की तरफ रुक करके खाना खाती हैं, ज़मीन से चरना, और बकरियां, गोट्स हमेशा ऊपर की तरफ से खाने की कोशिश करेंगी, जैसे दरख्त या पौधे जिनका रुख ऊपर की तरफ होगा। ऐसे डिफरेंसेस से आप आसानी से इन दोनों में फ़र्क मालूम कर सकते हैं। अब बात करेंगे बटरफ्लाई और मॉथ्स की। तितली कहते हैं बटरफ्लाई को और इनका ताल्लुक है लेपिडा तारा जनरेशन से। लेकिन इन दोनों में फ़र्क पता करना खासा मुश्किल है, क्योंकि फ़र्क जानने के लिए आपको इन्हें बहुत ही करीब से देखना पड़ेगा और इनका फ़र्क बहुत ज़्यादा गौरतलब है। बटरफ्लाई के मुंह पर मौजूद एक लंबी सी तार, जैसे आप तस्वीर में देख रहे होंगे, जिसमें हल्का सा कर्व मौजूद है, जबकि मॉथ्स के मुंह पर जो तार है उनमें शुरुआत से ही एक बल आ जाता है। उसके अलावा एक और वाज़ेह फ़र्क है जो मॉथ्स के विंग्स पर है, जो एक तंबू की तरह होते हैं जिसे आसानी से वो फोल्ड कर सकते हैं, जबकि बटरफ्लाई के विंग्स ऊपर से ही बंद हो जाते हैं, बिल्कुल फ्लेक्सिबली। हेजहॉग और पॉर्क्यूपाइन, जिन्हें उर्दू में खारपुश्त भी कहते हैं, जो अक्सर जाने जाते हैं अपने नोकीलेपन की वजह से, जो कि दरअसल इनके बाल होते हैं, जबकि इनके बाल भी आपस में काफ़ी मुख्तलिफ हैं। पॉर्क्यूपाइन के बाल काफ़ी ज़्यादा नोकीले होते हैं, जबकि हेजहॉग के ज़रा कम नोकीले और छोटे भी। पॉर्क्यूपाइन्स एक तरह से चूहों की तरह भी होते हैं, जिनके बड़े बड़े दांत होते हैं और लगता ऐसा है कि जैसे इन्होंने कभी साफ़ ही ना किए हों। दूसरी तरफ हेजहॉग के दांत काफ़ी तेज़ होते हैं, जिससे वो कीड़े मकोड़ों और फलों को आसानी से खा लेते हैं। एशिया, अफ्रीका और यूरोप में ये आम तौर पर पाए जाते हैं। लामाज और अल्पाकस दोनों ही बकरों की तरह नज़र आने वाले जानवर हैं और खाने में ऊंट कैमल की तरह लगते हैं। इन दोनों जानवरों में भी काफ़ी वाज़ेह फ़र्क हैं। सबसे पहले तो ये कि ये एक जनरेशन कैमेलिडी से ताल्लुक़ रखते हैं। सबसे बड़ा फ़र्क आपको इनके कानों को देखकर समझ आ जाएगा। अल्पाकस के कान कदरे छोटे होते हैं, जबकि लामस के लंबे और मुड़े हुए। लामस का वज़न भी अल्पाकस से काफ़ी ज़्यादा होता है और इनके साइज़ में भी आप वाज़ेह फ़र्क देख सकते हैं, जबकि देखने में ये दोनों एक ही जैसे हैं। क्रोकोडाइल्स और एलिगेटर्स दोनों को ही उर्दू में मगरमच्छ कहते हैं। मेरे हिसाब से इस लिस्ट में सबसे ज़्यादा मुश्किल एलिगेटर और क्रोकोडाइल में फ़र्क करना है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा मिलते जुलते हैं। इन दोनों का ताल्लुक भी बहुत गहरा है, एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं, क्रोकोडीलिया से। अब आप नज़र डालें ज़रा इनके सर पर, तो एलिगेटर का जो सर है उसके शेप पर आपको वाज़ेह तौर पर एक यू शेप नज़र आएगा, जबकि क्रोकोडाइल के जबड़े वी शेप में होते हैं। इसके अलावा क्रोकोडाइल्स रहना पसंद करते हैं खारे पानी में, क्योंकि इनमें नमक का अखराज भी तादाद में ज़्यादा होता है, इसलिए ये खारे पानी में रहना पसंद करते हैं, जबकि एलिगेटर्स रहना पसंद करते हैं मीठे पानी में।
तो अब बात करते हैं फ्रॉग्स वर्सेस टॉर्ट्स की, जिसे हम मेंढक कहते हैं। लेकिन इन दोनों में कुछ वाज़ेह फ़र्क मौजूद हैं, जैसे कि फ्रॉग की जिल्द काफ़ी हमवार होती है और टॉर्ट की जिल्द काफ़ी पतली और नाहमवार। फ्रॉग की टांगें लंबी और पतली होती हैं और इनकी आँखें भी बड़ी होती हैं, जबकि टॉर्ट की आँखें छोटी होती हैं और टांगें पतली और छोटी भी। और एक बहुत इंटरेस्टिंग फ़र्क, फ्रॉग्स अपने अंडे क्लस्टर में देते हैं जो लगते ऐसे हैं जैसे अंगूर का गुच्छा। टर्टल और टॉर्टॉइस, जिसे उर्दू में हम कछुआ कहते हैं, एक और दुनियाई मखलूक जिसे देखकर ऐसा लगता है कि ये शायद एक ही नस्ल के हैं। दोनों ही रेप्टाइल्स कहलाते हैं और इनका ताल्लुक है चलोनिया नस्ल से। टर्टल्स के पैर काफ़ी झिल्लीदार होते हैं क्योंकि वो ज़्यादातर पानी में रहते हैं और ये इनके लिए तैरने के लिए काफ़ी आसानी बनाते हैं। इनके ऊपर जो गोले बने हुए होते हैं, जिन्हें हम शेल्स कहते हैं, वो भी ज़रा हल्के होते हैं, जबकि टॉर्टोइस ज़्यादातर ज़मीन पर रहना और चलना पसंद करते हैं बनिस्बत टर्टल्स के, जिनके पैर गीले होते हैं, वरना इनके लिए ज़मीन पर चलना मुश्किल हो जाए। वैसे इनका सुनकर आपको खरगोश और कछुए की कहानी याद आ जाती होगी, जो काफ़ी लेजेंडरी और पुरानी स्टोरी है। लेपर्ड्स और जैगुआर्स, जिन्हें हम उर्दू में चीता और तेंदुए के नाम से जानते हैं, और ये ताल्लुक़ रखते हैं बिग कैट्स की फैमिली से। साथ ही साथ ये सबसे तेज़ तरीन भागने वाले जानवर भी हैं। इनके दरमियान फ़र्क ढूंढना भी खासा मुश्किल नज़र आता है। तो अगर हम इनको गौर तहम्मुल से देखें तो इन दोनों के जिस्म पर हमें बड़े बड़े डार्क स्पॉट्स नज़र आएंगे, जिसमें अगर आपको छोटे डार्क स्पॉट्स नज़र आएँ तो आप समझ सकते हैं कि ये जैगुआर है। और उसके बरक्स लेपर्ड के जिस्म पे निशानात थोड़े से छोटे नज़र आएंगे। लेपर्ड्स हमेशा जैगुआर से पतला नज़र आएगा। इसके अलावा हमें जैगुआर सिर्फ साउथ अमेरिका या सेंट्रल अमेरिका में ही मिलेंगे, कभी कभी साउथ वेस्ट यूएसए में भी। लेपर्ड्स हमें एशिया और अफ्रीका जैसी जगहों पे अक्सर नज़र आ सकते हैं। सो ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्लू है जिससे दोनों में वाज़ेह फ़र्क मिल सकता है। दोस्तों, आप लोगों को कौन सा जानवर पहचानने में सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है, और क्या हम लोगों ने कोई जानवर मिस किया जो एक जैसे लगते हैं मगर एक जैसे हैं नहीं, तो वो भी आप अपने कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बता सकते हैं। और क्या आप लोगों को आज की हमारी वीडियो पसंद आई, ज़रूर बताएं। साथ ही साथ हमें चाहिए आपके कीमती सजेशंस। कमेंट के ज़रिए आप हमसे हो सकते हैं कनेक्टेड और बता सकते हैं हमें कि हम किस किस टॉपिक पर वीडियोस हमें बनानी चाहिए। मिलेंगे फिर आपसे एक अच्छी सी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिए और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।